Good morning, everyone. So we were doing exercise 6.5. Let we continue with the questions. And you have done 11 questions of this exercise. And now we are on the 12th one, right? So we are using in this exercise what? What we are using in this exercise? Pythagoras theorem. Aur ek question mein uski converse bhi lagayi thi. Yes, we applied the converse of Pythagoras theorem also, and we are using here Pythagoras theorem. I hope you all have done the written practice of this Pythagoras theorem. Chaliye, let me start with question number 12. In 12th question, you are given that we have two poles of height 6 and 11 meter. They are standing on a plain ground. Vertically, they are standing. If the distance between the feet of the poles is 12 meter. There are two poles. One is 6 meter. Other one is 11 meter high. And the distance between their feet is 12 meter. We have to find out the distance between their top. We have to find out the distance between their tops. This pole is AB, this is CD, then we have to find out AC. To find it out, okay, 13 is the answer. First of all, we will have to join this. Let this point is X, right? So if this is X, this is 12, this will also be 12. 12. And what will be the value of this CX? 5. 5, because C to D is 11 and this one is 6. So remaining will be 11 minus 6, that is 5 meter. Okay. So now you have this triangle to be right triangle, and you can apply Pythagoras theorem to find out the hypotenuse. Right. So you will get AC is equal to under the root 12 square plus 5 square. That is under the root 144 plus 25. And this will be 169. And root of 169 is 13. So the distance between the tops of these two poles is 13 meter. Okay. Next question. In the next question, you are given that DE and E are the points on the side CA and CB respectively of a triangle ABC right angled at C. You are given a right triangle again. Question number 13. Right angled at C. See, so the remaining points you can take by your own. You are given that D and E are the points on the sides AC and BC. Do koi points. Hai. And you have to prove that AE square plus BD square is equal to AB square plus DP square. We have to show this. First of all, we must have all these sides in our figure. Only then we will take their squares. So AE square, let me join AE. BD square, I must have BD. So B ko D se join kar diya. AB square, already joined. AB square. DE square, that means I will have to join D and E also. Okay. Ab aapke paas ek 90 degree angle hai. But on this 90 degree angle, कितने राइट ट्राइंगल्स हैं हमारे पास? हाउ मेनी राइट ट्राइंगल्स आर हियर? एक ही है सर. राइट ट्राइंगल्स हमारे पास यहाँ पर कितने फिगर में नजर आ रहे हैं? एक तो आपका एबीसी हो गया, एक ये हो गया. दिस इज आल्सो राइट ट्राइंगल. बीसीबीबी हो गया. यस एंड वन इज दिस. सो यू हैव फोर राइट ट्राइंगल्स. और चारों के चारों राइट ट्राइंगल्स में आप पाइथागोरस थ्योरम लगा दो, आपका रिजल्ट आ जाएगा. ये आपने प्रूव करना है. लेफ्ट हैंड साइड ले लो. व्हाट विल ए ई स्क्वायर बी इक्वल टू? ए ई स्क्वायर विल इक्वल टू ए ई सी ट्राइंगल में आएगा वो. बिल्कुल ए ई सी ट्राइंगल में आएगा. ए ई स्क्वायर विल बी इक्वल टू ए डी स्क्वायर प्लस डी सी सी ई स्क्वायर. यस, इट विल बी ए सी स्क्वायर प्लस सी ई स्क्वायर. ठीक है, ये तो आपने लिखा. इसको बी डी स्क्वायर को क्या लिखो? डी सी स्क्वायर प्लस बी सी स्क्वायर. यस, सी डी स्क्वायर प्लस बी सी स्क्वायर. ठीक है, अब ले लो आप राइट हैंड साइड.
राइट हैंड साइड में व्हाट कैन वी राइट ए स्क्वायर ac स्क्वायर प्लस cb स्क्वायर bc स्क्वायर ac स्क्वायर प्लस bc स्क्वायर एंड व्हाट इज de स्क्वायर dc स्क्वायर प्lus ce स्क्वायर c स्क्वायर dc स्क्वायर प्लस ce स्क्वायर आर द टू साइड्स इक्वल चेक कर लो एक बार ac स्क्वायर आ गया ce स्क्वायर आ गया cb स्क्वायर आ गया bc स्क्वायर आ गया सो वी आर सेइंग दैट लेफ्ट हैंड साइड एंड राइट हैंड साइड आर इक्वल ठीक है I have the question to our point Come to question number 14 then. Your 14th question is the perpendicular from A on the side of a triangle ABC intersect BC in such a way that DB is equal to 3CD. आपने इसी तरह से फिगर ड्रॉ करनी है आपके पास ए पॉइंट से परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है आपने ऑन द साइड बीसी राइट दिस इज परपेंडिकुलर एडी ऑन बीसी एंड वी हैव टू टेक डीबी इज इक्वल टू 3 टाइम्स सीडी डीबी इज इक्वल टू 3 टाइम्स सीडी फिगर में नजर आना चाहिए कि इसका 3 टाइम्स ये ताकि आपको करते टाइम कोई कंफ्यूजन ना हो डीबी डीबी दिस वन इज 3 टाइम्स दिस ठीक है सीडी का 3 टाइम्स है ट्रिपल है एंड वी हैव टू प्रूव दैट डबल ऑफ एबी स्क्वायर इज इक्वल टू 2ac स्क्वायर प्लस bc स्क्वायर 2ab स्क्वायर इज इक्वल टू 2ac स्क्वायर प्लस bc स्क्वायर कैसे करोगे इसमें डबल ऑफ AB स्क्वायर तो वो दो ट्रायंगल्स लेने पड़ेंगे जिसमें AB दो बार रिपीट हो रहा है नहीं स्क्वायर का बेटा यहाँ पे हम वो नहीं देख रहे यहाँ पे सभी पे स्क्वायर है ना वहां पे उसमें हम तब देखते थे जब एक तरफ स्क्वायर होता था दूसरी तरफ दो का प्रोडक्ट होता था उससे हम वो दो ट्रायंगल्स चूज कर लेते थे बट यहाँ पर अगर सबका स्क्वायर है दैट मींस सब लगनी का पॉइंट AB AB के आगे 2B तो लिखा हुआ है अच्छा अच्छा हां बस स्टार्ट करो लेट मी स्टार्ट विद AB स्क्वायर AB स्क्वायर किसके इक्वल होगा BD और AD स्क्वायर के सम के इक्वल AB स्क्वायर इज इक्वल टू AD स्क्वायर प्लस BD स्क्वायर हम एक तरफ से शुरू करते हैं ये टू अपने आप ऑटोमेटिकली आ जाएगा AB स्क्वायर पे हमने अप्लाई किया दिस इज इक्वल टू AD स्क्वायर प्लस BD स्क्वायर ठीक है अब मुझे आंसर में AD तो चाहिए नहीं ना ही मुझे BD चाहिए इन दोनों को चेंज करना पड़ेगा ये चाहिए इसको एज इट इज रखते हैं What can I write AD square as? अब यहाँ वाली ट्राइंगल में पाइथागोरस थ्योरम आप लगा चुके हैं चलिए दूसरी ट्राइंगल पे वहां से AD square किसके इक्वल आ जाएगा AC square minus DC square के It will be AC square minus DC square ठीक है BD square को भी हटाना है ये नहीं आ रहा है क्वेश्चन में यहाँ पे नहीं है तो मुझे BD को हटाना है क्या लिखूं BD को 3 टाइम्स CD अगर मैं इसको देखो मुझे आंसर में BC चाहिए मुझे CD भी नहीं चाहिए अगर मैं DB की जगह CD वाली टर्म ले आती हूं तो भी मुझे नहीं चाहिए आई वांट BC तो इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा आपको BC की फॉर्म में ठीक है आप लिखो BD इज इक्वल टू आप यहां से लिखो BC इज इक्वल टू BD प्लस CD कैन वी राइट BC इज इक्वल टू BD प्लस CD ठीक है अब यहाँ से इन दोनों को किसी एक में कन्वर्ट कर लो या तो BD बना लो या CD बना लो बेटा सीधी सी बात है ये देखो ये तीन पार्ट्स हैं ये एक पार्ट है टोटल पार्ट्स कितने हुए आपको इतना लंबा करने की भी जरूरत नहीं है ये थ्री पार्ट्स हैं हम कह रहे हैं कि इसका ट्रिपल ये ratio 1 हो गया ठीक है व्हाट कैन आई राइट BD अब मैं यहाँ से BD को सीधा BC के टर्म्स में क्या लिखूं कि वो 1/3 BC है नहीं 1/3 BC नहीं है गए ओके लेट मी ये थ्री पार्ट्स हैं वन पार्ट है टोटल कितने पार्ट्स हो गए इस साइड के बीसी के टोटल कितने पार्ट्स फोर हो गए फोर में से ये कितने हैं
3. So can we write that this is equal to 3 by 4 BC? Yes. Janat, aap type karo beta. Janat, your voice is not coming. You please write in the chat box. Isi tarah se, what can I write CD? 1/3 dB. 1/3 dB. Uska to relation hi given hai na ki dB. 1/4 BC. Yes, it will be 1/4 BC. ये सारा पार्ट आपको सबसे पहले लिखना पड़ेगा जब आप अपना प्रूफ स्टार्ट करेंगे. ठीक है, अब हम इसमें क्योंकि ना तो मुझे बीडी चाहिए ना मुझे सीडी चाहिए, मुझे तो बीसी चाहिए. दैट इज व्हाई आई एम राइटिंग बीडी इन टर्म्स ऑफ बीसी एज 3/4 BC. तो इस बीडी की जगह मैंने लिख दिया 3/4 BC और इसका हो गया स्क्वायर. ठीक है, अब आ जाओ. एसी चाहिए? यस वी नीड इट. डीसी चाहिए? नहीं चाहिए. अगर नहीं चाहिए तो क्या करूं? बताओ. डीसी नहीं चाहिए. डीसी की जगह मुझे या एसी या बीसी या एबी, इन तीनों में से कोई एक चीज आनी चाहिए. तो अभी हमने लिखा है दैट सीडी इज इक्वल टू 1/4 BC. ठीक है, तो इस सीडी की जगह हम क्या करेंगे? 1/4 BC स्क्वायर प्लस, और इसको क्या लिख दूं, पूरे का स्क्वायर था तो ये किसके इक्वल हो गया? 9/16 BC स्क्वायर. 9/16 BC स्क्वायर. ठीक है, अब सारा कुछ मेरा जो मुझे चाहिए था एसी बीसी एबी सब कुछ इसी फॉर्म में आ चुका है. दैट मींस अब मुझे इसको सिंपल सा सिंपलीफाई करना. आप खुद करो और बता दो कि हो गया या नहीं, आप रिजल्ट तक पहुंच गए या नहीं. जल्दी से खुद करो. एक एलसीएम स्क्वायर हटाओ, एलसीएम लो. One by four BC square will be 1/16 BC square. 9/16 minus 1/16 BC square हो जाएगा आपका 8/16 BC square. 8/16 का मतलब है 1/2. हो गया मैम, हो गया. Good. What about others? जल्दी से बताओ, हो गया? छाया done. छाया is done. Parth has done. वो बच्चे भी मैसेज भेज दें जो क्लास स्कूल में आके कहते हैं कि मैम हम तो चैट बॉक्स में लिख के भेजते हैं, हम होते हैं क्लास में. ठीक है, अंश नहीं आज क्लास में, शौर्य की भी आवाजें नहीं आ रही. चलिए ए बी स्क्वायर इज इक्वल टू ए सी स्क्वायर माइनस 1/16 BC स्क्वायर प्लस 9/16 BC स्क्वायर. बिकॉज दीज टू आर द लाइक टर्म्स सो डायरेक्टली वी कैन देयर डिनोमिनेटर्स आर ऑल्सो सेम. डिनोमिनेटर सेम है तो आप डायरेक्ट इसमें अप्लाई कर सकते हो प्लस या माइनस. दिस इज माइनस 1 + 9. So it will be plus 8/16 as it is, BC square as it is, AC square as it is and AB square also as it is. ये आपका cancel हुआ, ये 2 आपका नीचे वाला जो 2 है, 8 से आपने 16 cancel किया, ये 2 आपका दोनों के पास जाएगा and you will get 2AB square. ये 2 इधर भी आ जाएगा. 2AB square is equal to 2AC square plus BC square. और यही आपने result prove करना था. ठीक है, इस तरह के बेटा जितने भी क्वेश्चंस आएंगे ना, आपको सारा का सारा जो रिजल्ट मिल जाएगा वो वहीं से मिल जाएगा कि आपने प्रूव करना क्या है. वहां से आप इसमें से किसी भी एक को पकड़ लो. आपकी आपने ए बी को पकड़ा है ना, आप ए बी की जगह ए सी स्क्वायर को भी पकड़ सकते हो. हाँ, बीसी को नहीं लेना, बीसी को आपको ब्रेक करना पड़ेगा. हाँ, वो भी कर सकते हो. आप बीसी स्क्वायर को बी डी प्लस सी डी, बट फिर अप्लाई फॉर्मूला अप्लाई होगा ए प्लस बी होल स्क्वायर का, उसको रहने दो. आप ए सी स्क्वायर से शुरू करो चाहे ए बी स्क्वायर से शुरू करो. यस, आज हमारी दो ही क्लास है बस. हाँ जी, यू सेड पॉजिटिव रिजल्ट एंड आई गिव यू पार्शियली पॉजिटिव रिस्पांस. चलिए, नेक्स्ट क्वेश्चन इज इन एन इक्विलेटरल ट्राइंगल
सबसे पहली चीज इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ऑल थ्री साइड्स आर इक्वल. दिस अ पॉइंट ऑन बीसी सच दैट डीडी इज इक्वल टू 1/3 बीसी. ये आपका इक्विलेटरल ट्रायंगल, ये एबीसी. दे आर सेइंग डी एक ऐसा पॉइंट है सच दैट बीडी इज इक्वल टू 1/3 ऑफ बीसी. तो डी आपको कहीं आधे से इधर लेना पड़ेगा, ठीक है. ये पॉइंट हो गया डी और ये पूरे का 1/3 है. दैट मींस इफ आई डिवाइड दिस कंप्लीट लाइन इनटू थ्री पार्ट्स देन दिस इज वन पार्ट एंड दीज आर द टू पार्ट्स, ठीक है. उसके बाद देन दे आर सेइंग प्रूव दैट 980 स्क्वायर इज इक्वल टू 780 स्क्वायर. बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन है ये. 980 स्क्वायर इज इक्वल टू 780 स्क्वायर, ठीक है. दिस वी हैव टू प्रूव. अभी आपको बताया कि जो भी आपने प्रूव करना होता है ना उसमें आप किसी भी एक चीज से शुरू कर लो. जब आपको स्क्वायर्स नजर आ रहे हैं ना साइड के तो आपको ये पता होना चाहिए कि यहाँ पे आपका पाइथागोरस लगाए बिना काम नहीं चलेगा, ठीक है. बट पाइथागोरस थ्योरम हम लगाए कैसे, हमारे पास तो परपेंडिकुलर भी गिवन नहीं है. तो नहीं है तो कहीं ना कहीं से तो लाना पड़ेगा, राइट. सो इसमें आपको कंस्ट्रक्शन करनी पड़ेगी दैट यू विल हैव टू ड्रॉ द परपेंडिकुलर फ्रॉम ए ऑन द साइड बीसी, ठीक है. लेट दिस पॉइंट इज एक्स. अब आप इसको इससे भी ज्वाइन कर दो, ए को डी से भी ज्वाइन करो, राइट, ठीक है. अब यहां पर आपके पास गिवन है दैट बी डी इज इक्वल टू 1/3 बी सी, राइट. व्हाट कैन आई से अबाउट डी एक्स, क्योंकि जब मैं पाइथागोरस थ्योरम लगाऊंगी तो मेरे पास ये सारे टूटे फूटे जो पार्ट्स हैं ना ये सब आएंगे. तो मेरे पास ये सब कुछ होना चाहिए. बी डी को बी सी के टर्म्स में कैसे लिखूं, dx को bc की टर्म्स में कैसे लिखूं, bx को bc की टर्म्स में कैसे लिखूं. तो सबसे पहले हम यही इंटीग्रल हाफ हो जाएगा ना bc का, बिल्कुल. क्यों हो जाएगा, क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल में जो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर भी वही होता है, ऑल्टीट्यूड भी वही होता है, बिल्कुल ठीक है. क्योंकि आपका ट्रायंगल इक्विलेटरल है तो अगर आप परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे तो ये मीडियन भी यही है, एंगल बाइसेक्टर भी यही है, ठीक है. तो ये मीडियन अगर है तो ये मिड पॉइंट हो गया. सो आई कैन से दैट dx इज इक्वल टू 1/2 bc, ठीक है. bd लिख दिया, bx लिख दिया, dx को भी लिख लो bc की टर्म में, dx क्या हो जाएगा, कैसे आएगा dx, किस में से क्या माइनस करूं कि मेरे पास dx आ जाए. bc bc नहीं, बाकी तो बोल ही नहीं रहे, स्पीकर खराब है क्या, प्रॉब्लम है बाकियों की. इफ वी सब्ट्रैक्ट बी डी फ्रॉम बी एक्स, क्योंकि मेरे पास ये दो वैल्यूज हैं, अगर मैं इसमें से इसे माइनस कर देती हूँ तो मेरे पास ये आ जाएगा. सो डी एक्स इज इक्वल टू बी एक्स माइनस बी डी. इसमें वैल्यूज पुट करो इसे BC की टर्म्स में, मुझे जरा सॉल्व करके बताओ कितना आएगा. अरे राइट, BX as 1/2 BC एंड BD as 1/3 BC. सबट्रैक्ट द टू एंड लेट मी नो DX इन टर्म्स ऑफ BC. मुझे लिखा हुआ नहीं चाहिए, ये तो माइनस बी सी बाय सिक्स आ रहा है, माइनस तो नहीं आएगा. 1/3 को 1/2 से माइनस करेंगे, 1/2 में से 1/3 माइनस करना है ना बेटा, 1/2 बड़ा होगा ना, 1/3 छोटा होगा, तो बड़े में से ही तो छोटा माइनस कर रहे हैं. बी सी बाय सिक्स, बाकी होगा पार्ट बोल के बताना जो आंसर आएगा. मैम BC by 6. ओके, जनत 1/6 with BC, ठीक है. तो आपने BX को लिखा 1/2 BC और इसमें से माइनस किया BD is 1/3 BC. If you take the LCM you will get the answer as 1/6 BC, ठीक है. ये तीन हमारे जो वैल्यूज आई हैं इन तीन को हम यूज करने वाले हैं. कहाँ यूज करने वाले हैं, स्टार्ट करते हैं या तो ए बी स्क्वायर से शुरू कर लो या ए बी स्क्वायर से शुरू कर लो, आपकी मर्जी है. किससे करो, ए डी से, चलो ए डी स्क्वायर से यूज कर लो.
AD स्क्वायर को किसके इक्वल लिखें? DX प्लस DX स्क्वायर प्लस AX स्क्वायर के। By Pythagoras theorem, AD स्क्वायर हमें लगाने के लिए ये ट्राइंगल लेनी पड़ेगी, राइट ट्राइंगल, क्योंकि इसी में लग सकता है। So AD स्क्वायर विल बी इक्वल टू AX स्क्वायर प्लस DX स्क्वायर, ठीक है? AX स्क्वायर मुझे तो AB या AD, सिर्फ ये दो चीजें अलाउड हैं, इसके अलावा और कोई चीज अलाउड नहीं है। तो मुझे यहाँ से AX को भी रिमूव करना है और DX को भी रिमूव करना है, ठीक है? अब AX को रिमूव करना है, मुझे लाना है AB, तो बताओ कौन सी ट्राइंगल लेनी पड़ेगी? AX के लिए AB चाहिए, सो व्हाट विल आई हैव टू डू? एक और बार बोलना मैम वो। I am saying मेरे पास AX DX आ रहे हैं, मुझे ये सब नहीं चाहिए, मुझे या AD चाहिए या AB चाहिए। AD वाला ट्राइंगल तो हम ये यूज कर चुके, अब मुझे AX स्क्वायर को किसी और के इक्वल लिखना है, क्या लिखूं कि जिससे मेरा AD स्क्वायर माइनस BX स्क्वायर। AX की वैल्यू अब मुझे लेनी पड़ेगी इस ट्राइंगल से, बड़े वाले ट्राइंगल से, और दिस इज परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर स्क्वायर इज इक्वल टू हाइपोटेन्यूज स्क्वायर माइनस बेस स्क्वायर। AX स्क्वायर की जगह मेरे पास आ गया AB स्क्वायर माइनस DX स्क्वायर, ठीक है? अब चलते हैं DX पर, मुझे तो ये भी नहीं चाहिए, ठीक है? DX को कन्वर्ट कर रहा था हमने, किसमें किया आया था हमारी वैल्यू? BC by 6. BC by 6 आए थे, so let me write it as 1 upon 6 BC whole square. चलो अब चलते हैं AB स्क्वायर को, ठीक है चल जाएगा मेरे आंसर में, मुझे चाहिए, राइट? DX तो फिर से नहीं चाहिए, अब DX का क्या करें? इसको 1 by half BC लिख दो। इसको हमने अभी लिखा था 1 by 2 BC, so BX की जगह पुट कर दो 1 upon 2 BC whole square plus, ये किसके इक्वल हो गया? ये हो गया BC square by 36. BC square upon 36, ठीक है? अब क्या करें? AD square okay, AB square okay, ये हो गया आपका 1 upon 4, ठीक है? BC square, BC square तो चाहिए नहीं, I want AB, BC square तो चाहिए ही नहीं मुझे, तो AD चाहिए या AB चाहिए? BC को कैसे हटाऊं? मैम ये equilateral triangle है ना? Yes, this is an equilateral triangle. BC as AB. Yes, so we are writing AB square minus 1 upon 4 AB square plus 1 upon 36 AB square. अब इसको solve कर लो, आप अपने result तक पहुंच जाओगे, जल्दी से करो और बताओ किस किस का हो गया, आप कहां तक पहुंचना है, इसको simplify करो। हो गया, सभी AB स्क्वायर में है, तो इसलिए आप राइट साइड का एलसीएम ले लो एंड देन क्रॉस मल्टीप्लाई, जो कैंसिल होता है उसे कट कर दो एंड यू विल रीच ऑन योर रिजल्ट दैट 9 AB स्क्वायर इज इक्वल टू 7 AB स्क्वायर। 36 आता, 36 और 28 आया होगा ना, जिसको आपने कैंसिल किया होगा, 4 से 7 और 9 आया होगा, फिर जल्दी से बताओ किस किस का हो गया। Also let me know if I have. Okay. मुझे बता भी देना जिसका नहीं हुआ वो भी बता देना। सुजल has done. भाविका has done. भाविका आपने बोलना क्यों कम कर रखा है बेटा? पार्थ, आर्यन, they have done. स्नेहा हर जन, स्नेहा तो आज गरीब नजर आई मुझे। बाकी भी बता दो, आयुषी हर जन, अब एक बारी वो भी बता दो जो जो कह रहे हैं कि मुझे करना है, नहीं तो मैं इरेज कर रही हूँ। आई एम मूविंग ऑन द नेक्स्ट क्वेश्चन।
आगे चलते हैं, लास्ट क्वेश्चन रह गया बस. लेट मी डू द नेक्स्ट. और जो ये आपको क्वेश्चन कराया ना, जो आपको मेथड इतना एक्सप्लेन करवा के करवाया, वो इसीलिए करवाया क्योंकि इसी से रिलेटेड कुछ कुछ रिजल्ट थोड़े थोड़े अलग होके आ जाते हैं. कि आपको जो प्रूव करना होगा ना, उसी के अकॉर्डिंग आपको डिसाइड करना है कि आप कहाँ से चलोगे और कहाँ तक जाओगे. ठीक है, आपको क्या अलाउ करना है अपने आंसर में और क्या नहीं करना है. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज योर 16th क्वेश्चन. इन एन इक्विलेटरल ट्राइंगल प्रूव दैट 3 times द स्क्वायर ऑफ वन ऑफ इट्स side, one side is equal to 4 times the square of one of its altitude. सबसे पहले तो एक equilateral triangle आपको given है, ABC, and they are saying 3 times the sum of its, 3 times the square of the side. So 3 times BC square या AB square या कुछ भी लिखो, 3 times BC square is equal to 4 times the square of its altitude. 3 times the square of one of its side is equal to 4 times the square of one of its altitude. 4 times यहाँ से altitude आपको draw भी करना पड़ेगा. This is AD square. मैं BC square की जगह सीधा x square लिख लेती हूँ. If I take all the sides to be x, ठीक है? So I have to prove that. 2x ले लेना, 2x लो लो ना मैम, फिर वो half हो जाएगा, फिर वो x रह जाएगा. तो यहाँ पे confusion हो जाएगी. या तो इसको AB square ही रहने दो. जो होगा लिखा जाएगा, हम x से नहीं करते, फिर इसको ए बी ही लिख लेते हैं. 3 times ए बी स्क्वायर इज इक्वल टू 4 times ए डी स्क्वायर. नाउ दिस यू हैव टू प्रूव. अब फटाफट से एक बार खुद ट्राई करो, कहां से शुरू करोगे, कैसे करोगे, एक बार जल्दी से खुद ट्राई कीजिए. सबसे पहले ए बी स्क्वायर, ए बी डी ट्रायंगल लेंगे. बिल्कुल, ए बी स्क्वायर को क्या लिखूं, BD square plus AD square. AB square plus BD square. उसके बाद क्या करें? हैं? AB square, AD square, sorry. AD square plus BD square. AD square allowed. BD square not allowed. BD square. According to what you prove. वो BD square को क्या लिख दें? BD को क्या लिख दो? मैं पहले इन दोनों ट्रायंगल को congruent कर रही हूँ. AD square minus AD square. इसलिए जरूरत ही नहीं है. वो तो आप सीधा वैसे भी कह दो कि दोनों congruent हैं. उसको हमें प्रूव करने की जरूरत नहीं है. हाँ जी, बीडी को क्या लिखें? बीडी स्क्वायर माइनस एडी स्क्वायर. क्या बीडी स्क्वायर को? बेटा वही तो हमने ये यूज किया है. इस एक ट्रायंगल में दो बार पाइथागोरस थ्योरम नहीं अप्लाई करोगे ना, एक बार तो आपने हाफ बीसी लिख सकते हैं. यस, नाउ यू विल राइट बीडी इज इक्वल टू हाफ ऑफ बीसी. क्योंकि अगर आप वापस यही लिख दोगे तो फिर वापस वहीं पे आपस में लूप में ही फंस जाओगे आप. ठीक है, कंप्यूटर में लैंग्वेज की है ना आप लोगों ने, लूप कर रखे. ठीक है, ए डी स्क्वायर प्लस 1/4 बी सी स्क्वायर, दिस इज इक्वल टू ए बी स्क्वायर. नाउ अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट आई डोंट नीड बी सी, आई वॉन्ट ए बी. क्या करूं? बी सी की जगह ए बी ले लो. Yes, आपका BC जो है वो आपका AB तो है. So let me write BC square as AB square. Simplify करो, आंसर निकालो जल्दी से, बता दो जल्दी से हो गया या नहीं हुआ, इसे इक्वल आ गया या नहीं. AB square वाली टर्म को इधर शिफ्ट कर लो. AB square minus 1/4 AB. आ गया. You will get yes 3/4 AB square. 4 को दूसरी तरफ शिफ्ट करो. You will get 3 AB square is equal to 4 AD square. हो गया. Okay. Now the last question. Take the correct answer and just leave it. In triangle ABC, AB 6√3, AC 12, BC 6. The angle B is. जब इस. मैम 90 degree आएगा. Answer तो 90 आएगा. मैं पाइथागोरस के converse करके. ABC is the triangle. ABC 6√3, AC 12, BC 6. 6, 12, 6√3. आपके पास तीन साइड्स गिवन है. पाइथागोरस थ्योरम आप अप्लाई कर लो. पाइथागोरस थ्योरम अगर एप्लीकेबल है, ट्रायंगल 90 degree है. ठीक है, इसमें दो साइड्स आपके 6√3 स्क्वायर प्लस 6 स्क्वायर. ठीक है, यू विल गेट 108.
6 is 36, 2, 3 square is 3. 36 into 3 is 108 and this is 36. Or add karoge to 144. ठीक है? और 12 square भी आपका क्या है? 144. So, the square of two sides and their sum is 144, which is equal to the square of the third side. So, Pythagoras theorem is satisfied. Hence, the triangle is equilateral triangle. Right angled. Yes. Sorry. Right angled triangle. अब इसको optional में खुद करनी है, मैम. Optional आप खुद करोगे. वैसे आएगी नहीं आती. But still, you try. And if there is any problem, then please ask. इसके कुछ questions भेज दूँ आपके पास. So that you can practice. Yes, ma'am. How was the chapter? तीन चैप्टर रह गए हैं.